बोलता है कि जला देंगे, तेरी माँ का जलते हुए दिए को परवाने क्या बुझाएंगे, और जो मुर्दों को नहीं जला पाते वो जिंदों को क्या जलाएंगे। क्या मेरा हिंदुस्तान जिंदाबाद था, है और रहेगा। मरते हो सनम बेवफा के लिए, 2 गज जमीन नसीब नहीं होगी दफन के लिए। अरे मरना ही है तो मरो वतन के लिए, लड़कियां भी अपना दुपट्टा उतार देंगी तेरे कफन के लिए। अच्छा सुनो, सब्सक्राइब करते वक्त ना घंटी बजा देना।